हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल SGF इंटरटेनमेंट। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने कोटा के बच्चों का लोट लेके आया हूँ, जो 7 नग का लोट है और जो हमारे गणेश भाई का है, जो कोटा जंगल से है। तो इसकी डिटेल्स ये है कि ये टोटल 7 नग है और सातों के साथ मेल है और इसके अंदर 20 केजी से इसका वजन है। स्टार्टिंग वेट जो है उसका 20 केजी से। और इसकी जो प्राइस है वो आप DM में डायरेक्ट भाई को कॉल करके पूछ सकते हैं। और ये 4 से 5 मंथ के बच्चे हैं, तो जिस किसी भाई को इंटरेस्ट हो तो गणेश भाई को कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।